बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ सब जगह पर सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। आज का ब्लॉग स्टार्ट करते हैं। बारिश का मौसम हो गया है और बादल काफ़ी घने आए हुए हैं, तो अल्लाह पाक बस खैर करें। तो बच्चे आज स्कूल गए हुए हैं, आज उनका पहला दिन है स्कूल का, तो बस आने वाले हैं बच्चे भी, का टाइम होने वाला है और मैं बना रही हूँ खाना साथ साथ। वालेकुम अस्सलाम। मूसा आ गए हो? आज पहला दिन था मूसा का। बस वहाँ पे छोटा वाला गुलाम नहीं आया, बड़ा वाला आया। अच्छा, बाजी के पास लेकर चलो, ये दिखाओ को मैं ये लेकर आया हूँ, पहन कर जाओ ना। मूसा आ गया है स्कूल से, आज पहला दिन था स्कूल में और अपने पापा के साथ पेस्ट की है। जल्दी से इसने दांतों को ब्रश किया और भागा है। थैंक यू। मूसा ने मुझे फ्लावर दिया। थैंक यू मूसा। आज कैसा था पहला दिन स्कूल में? फ्रेंड से मिले? बस बड़ा ग्रामर, छोटा नहीं ग्रामर। अच्छा, वो क्या था वो? आपके फ्रेंड खुश थे? बस आया था और साथ इब्राहिम। अच्छा, छोटा वो नहीं आता ग्राउंड से। पापा क्या कर रहे हैं? बीमार था। बीमार था? हाँ। टीचर क्या कह रही थी? टीचर कह रही थी एब्सेंट है। अच्छा, हाँ, वो एब्सेंट का मतलब वो नहीं है। पापा क्या कर रहे हैं उधर? किधर है? आओ दिखाओ। इधर आए। ये फूल गिरे हुए हैं। किधर जाऊं? उधर इधर जाऊं? मूसा के पापा कटिंग कर रहे हैं पौधों की, मिट्टी में इधर कुछ कर रहे हैं, कुछ लगा रहे हैं पौधे। बारिश भी हो रही है, हवा भी चल रही है हल्की हल्की सी ना, बूंदाबांदी सी है, बिल्कुल हल्की सी अब शुरू होने वाली, क्योंकि बादल तो काफ़ी आए हुए हैं। एक केड़ा पौधा लगाया? मैं भी किचन में खाना बना रही थी, तो मैं मूसा को देखते देखते इधर आ गई और मूसा ने मुझे फ्लावर दिया। बादल आप लोग देख सकते हैं, काफ़ी घने आए हुए हैं बादल। अब जा रहे हैं किचन में। मूसा को देख रही थी, आज पहला दिन था मूसा का स्कूल में, तो मूसा भागा भागा है। मैं बस किचन में काम कर रही थी। अभी भी मेरा ख्याल अंदर चला गया, आते ही उसने पेस्ट की है, दांत ब्रश किए हैं। कहते हैं चॉकलेट खाते हैं तो कीड़े लग जाते हैं, ये शायद अंदर चला गया है। और इधर बैठा है, ये क्या देख रहे हो? हाँ, मैं बनाने लगी हूँ बिरयानी के लिए मैंने मसाला बना रही हूँ और इधर मैंने चावल को बॉईल कर लिया। तो ये है बम्बई बिरयानी स्पेशल, बम्बई बिरयानी मसाला, तो ये मैंने बनाना है, आलू भी ऐड करना है। तो हमारा मसाला जो है बिरयानी का रेडी हो चुका है और अब मैं बिरयानी का ना दम लगाने लगी हूँ। मैंने चीज़ें भी काट ली हैं, इधर मैंने चीज़ें वगैरह भी काट ली हैं और मैंने मिर्चों को भर लिया मसाले के साथ और अब मैं लगाने लगी हूँ दम। फिर मैंने इसमें चावल डाल दिए हैं, साथ साथ मैं मसाला डालने लगी हूँ, इसमें मैंने अलग निकाल लिया। जी बताती हूँ, अभी मैं ज़रा बिरयानी को बच्चों दम लगा लूँ। उससे इधर बैठा है बातें कर रहा है साथ साथ, मैंने कहा मैं दम लगा दूँ। तो इसके ऊपर चावल, तो इसको मैं थोड़ा सा इसको ना ऐसे कर दूँगी ताकि इसको ना अच्छे से ये इसका ना दम लग जाए। इसको मैं थोड़ा सा नीचे करूँगी, तो इसको मैंने बीच में थोड़ा सा ज़्यादा अंदर ये कर दिए मिर्चें, क्योंकि अच्छे से स्टीम हो जाएंगी। तो अब इसके ऊपर मैं फूड कलर डालने लगी हूँ।
तो अब मैंने इस पर फूड कलर डाल दिया। अब मैं इसको ढकती हूँ ऊपर तकरीबन 10 मिनट के लिए दम पर रख दिया मैंने। तो माशाल्लाह मौसम भी अच्छा है। तो मौसम अच्छा तो है पर हर तरफ सैलाब, बहुत ज़्यादा मसले ख़राब हो रहे हैं। तो अल्लाह पाक रहम करे। तो पंजाब है उसको तो सबसे ज़्यादा ख़तरा है, तो अल्लाह खैर करेगा, बस दुआ कर रहे हैं। कल मैं ख़बरें देख रही थी, उसमें इतने सारे घर डूबे हुए थे, बहुत टेंशन थी। तो बेचारे परेशान थे, किसी का सामान उसी में बह गया, कोई कमरे नज़र ही नहीं आ रहे। तो बस अल्लाह रहम करे हम सब पर। तो बच्चे आने वाले हैं स्कूल से। मूसा आ गया, आज पहला दिन था स्कूल का बच्चों का। तो मूसा आ गया है, मूसा भी खेल रहा है। और ईमान, अनाया, हुरिया आने वाली हैं, उनका टाइम होने वाला है। मूसा ने इधर अपनी शॉप लगाई हुई है डब्बों की, और पता नहीं क्या क्या बनाया हुआ है, खेल रहा है इधर। और ये रहा मूसा का स्पाइडरमैन वाला लंच बॉक्स, तो स्कूल लेकर जाता है। इसका स्पाइडरमैन वाला बैग, साथ लंच बॉक्स। माशाल्लाह मौसम भी अच्छा है और ठंडी ठंडी सी हवाएं चल रही हैं। मूसा देख रहे हैं कि इसकी बहनें आई हैं या नहीं। तो बस आने वाली हैं, गेट पर हम जाने लगे हैं। आ गई हैं इसकी बहनें। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। अनाया को क्या मिला दिखाओ ना। बाद में बेटा खोलना भी, बैग रखा हो आप लोग। को दे दो। मुझे कोको मिली थी, मुझे भूख लग गई इसलिए वही मैंने खा ली। ओके, कोको मूव मिली थी आपको? इसे गई रहने दो। दिखाओ। वेलकम बैक टू मिस्टर जीना, हमारे लिए स्पेशल है। तो माशाल्लाह हमारी बिरयानी भी रेडी हो चुकी है और मैं दम खोलने लगी हूँ। बिस्मिल्लाह, बहुत ही मज़ेदार सी बिरयानी बन गई है और बिरयानी भी बन गई हमारी। तो मैं इजाज़त चाहूँगी आप लोगों से, और प्लीज़ आप लोग हमारी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। मेरा 1000 जो है ना वो भी नहीं अभी कंप्लीट हुआ, पहले हुए थे कुछ तो वो फिर बैक हो गए हैं। तो प्लीज़ हमें सपोर्ट करें, हमारे चैनल को। तो हम मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में। ओके जी, अल्लाह हाफ़िज़।